Yeah, true. And just come to think about it, there's been a whole pantheon of poets. We've heard some moving poetry, powerful poetry, sexual poetry, political poetry. And now we hear a man who really defies definition. A full house on an afternoon in Bangalore City. On what could be a sleepy afternoon. But welcome Gulzar Sahab with a special Kannada welcome. What say you? You think you want to say ili agamisiruvanta prati obbarigu Gulzar avarge namaskara and sadarada vandane anta helta. We want to accord him a very special welcome. And without further ado, welcome Shri Pavan Varma, someone who's had a distinguished service in diplomacy and a career there, and has translated the best of Gulzar Sahab's works to come onto the stage for us to soak in that poetry, to hear a man who needs no visa and goes every morning across the border to see Mehdi Hasan. Welcome. Welcome, Gulzar Sahab. Ijazat. Irshad. Let me say, and I'm saying this on behalf of Gulzar Sahab also, what a genuine pleasure it is to be here for the Bengaluru Poetry Festival. Frankly, I know Gulzar Sahab has also been very busy and I have been very busy because of matters unrelated to poetry but to politics. But it's an act of solidarity for us to be here in Bengaluru today. God bless this city for holding this poetry festival. बेंगलोर शहर को बेंगलोर के शहरियों को और बंगले शहर वालों को शुक्रिया कहना मेरा फर्ज बनता है क्योंकि इट हैज़ रिमेन्ड माई वेरी फेवरेट सिटी और मैंने इस शहर में आकर बहुत स्क्रिप्ट लिखी है तकरीबन सारी की सारी फिल्म स्क्रिप्ट मेरी यहाँ के वेस्ट एंड होटल कमरा नंबर 50 में लिखी हुई है दैट यूज्ड टू बी माई फेवरेट रूम And I always used to book that place before coming. कि अगली ये फिल्म की स्क्रिप्ट लिखनी है थोड़ा बहुत होमवर्क करके यहाँ आ जाया करता था एंड इट यूज टू बी द ओल्ड वेस्टर्न होटल जहाँ चारों तरफ पेड़ ही पेड़ थे और वो एक कॉटेज था 50 नंबर का और वहाँ बस गलहरियों की तरह मैं घूमता था और गलहरियाँ मेरे साथ घूमती थी वाह और जफर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया उस ज़माने से जानता हूँ आपको सुदीप जी को देख के बड़ा खुश हूँ मैं उनका मिस किया पिछला सेशन बट आई बीन विद हिम फॉर अ लॉन्ग टाइम एंड शेयरिंग लॉट्स ऑफ थिंग्स इन पोएट्री एंड शेयरिंग द मोस्ट विद पवन जी ने मेरी कई नज़मों के मतलब ही इज द ओनली वन जो मुझे कान से पकड़ लेते थे ये क्या लिखा है तो और कोई नहीं कह पाता था और मुझे हिंदी की नज़्म अंग्रेजी में पढ़ के कहते थे ये कहा है तुमने तो मैं अंग्रेजी में लिख दीजिए तो सो ही स्टार्टेड ट्रांसलेटिंग माई पोएम्स और दैट्स हाउ इट इज एंड दैट्स हाउ वी हैव बीन शेयरिंग इट और आपको वो नज़में सुनाते रहे एक दौर में उस तरह की लेकिन मेरा ख्याल है कहीं कहीं वक्त के साथ साथ कोई करवट तो अगर वक्त करवट बदल रहा है तो आपको भी करवट तो बदलनी पड़ेगी और इस ये किताब ख़ास तौर पे मैं मशहूर हूँ कि ये इनक्रेजमेंट भी मिली मुझे पवन जी से
हौसला अफजाई हुई कि ये बात कहीं अटकल पच्छल तो नहीं लगती, कहीं हुई, लेकिन बात कुछ था उसमें, कुछ जो कहना चाहता था एंड जिसे शक की नज़र से देखा गया था, सो इस वजह से उसका नाम भी वैसे ही रखा गया. एंड आई रिक्वेस्ट पवन जी टू इंट्रोड्यूस टू यू माय डीड्स. ये मेरे जो आमाल नामा है वो आपको बता दें कि क्या है. इसी गुलजार साहब इज द पोएट लॉरियट टुडे ऑफ इंडिया बिकॉज ही इज द क्राफ्ट्समैन ऑफ वर्ड्स एंड ही हैज ब्रॉट टू पोएट्री अ सेंस ऑफ लिरिसिज्म एंड ड्रामेटिक इमेजरी which I think has few parallels not only in India but the world. And that's why his poetry becomes great poetry and also sits so easily on our lips. I have had the great privilege and honor of translating 3 other volumes of his poetry before, Selected Poems, Neglected Poems, and also a wonderful collection of poems on nature and the environment called Green Poems. But in this experience, I never realized that he is a suspect poet because his current collection is called Suspected Poems. Now, the reason why it's called Suspected is for Gulzar Saab to explain, but the way I understand it is that that is an attempt to fool the audience into believing. This is a collection of poems which is a commentary, carefully crafted commentary on our evolving republic. And for the first time, Gulzar Saab has put these poems together in one cover. He's put them on one cover, and what you will find, what I found fascinating, and I encouraged him to do that, is that when he makes a commentary on so many issues of our lives today, it is never a polemic. He uses, as always, understatement, irony, humor, the deliberate use of ambivalence, to make the point he's making become even more impactful. And he covers a wide range of subjects. But it remains a commentary, but without malice or acrimony. And that I find, that sense of detachment, where he is not a participant with a sense of motive which transcends his poetic commitments, and yet a citizen who is using poetry to make the comment. And that is what Suspected Poems is about. And I think after this introduction, what we'll do, what we are going to do, is to read a few selections which give you an idea of the oeuvre of this book. And where necessary, my translations of it. So, we can continue to talk about this book or about any subject under the world without consciousness of time. But since there is a time limit, we'll begin. I want to just say, I could have said this tomorrow for our session, that once we were asked to speak, I was just saying this to Shiny, and I want to congratulate Subodh and his wife for this wonderful event. But once we were asked to talk without a time limit in Doordarshan, and we kept talking, and somebody was to give us a cue after 50 minutes. But that person was not there because while we were talking, there was actually an earthquake. And the cameraman ran away, leaving the cameras on. Everybody in the studio disappeared. We did not realize it and kept on talking. we didn't really realize and we didn't feel ki earthquake aaya tha aur guzar gaya. Hum socha hum hi hil rahe hain.
मालूम हुआ कि जमीन हिल गई. So, therefore, I must keep the discipline of time, and together we've made a small selection. But you will get an idea of what he's talking about. Gulzar sahab, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ. एक जो आपकी कविता है, there were many problems. Yeah, वो आप सुनाएं. मेरा भी ख्याल था यहीं से यही बात शुरू करें, क्योंकि ये किताब में वही मसले हैं जो मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ. क्योंकि अब नाच गाना और रुमान साहब ने देख लिया, हो चुका गाना है ना, पर कहीं तो कभी तो सोबर, कहीं तो नशा उतरे और आदमी बात करे कि भाई पांव हिल रहे हैं या जलजला आ रहा है. बहुत से मसले लेकर गया था बड़े नेता की मीटिंग में, तो पहली लाइन आपको इंडिकेट करती है मैं क्या कहने वाला हूं. बहुत से मसले लेकर गया था मैं बड़े नेता की मीटिंग में, वही सब हल करेंगे. मेरे बच्चे की फीस और दाखिले का एक मसला है, उसे दाखिल कराने के लिए फंड देना पड़ता है. हमारी औरतें डब्बे उठाए हाईवे के पार जाकर बैठती हैं, हमें तो शर्म आती है. बड़े नेता ने समझाया, हमारे चौल में पानी का प्रॉब्लम है, मेरे बच्चे की फीस और दाखिले का एक मसला है, उसे दाखिल कराने के लिए फंड देना पड़ता है. हमारी औरतें डब्बे उठाए हाईवे पर जाके पार बैठा करती हैं, हमें तो शर्म आती है. उन्होंने सुन लिया. बड़े नेता ने समझाया, देखो करप्शन और भ्रष्टाचार हमको इस सिस्टम से साफ करना है. डेमोक्रेसी हमारी प्लास्टिक है, आर्टिकल नंबर फलाना चेंज करना है. हमें जब तक हमारे हक नहीं मिलते लड़ाई लड़ते रहना है. हमारे साथ रहना तुम, हाथ पकड़े रहना तुम. मैं लौट आया. समझ आया नहीं कि कौन किसके मसलों को हल करेगा. I will quickly read the translations also. And then don't be so quick. Just read it. There were many problems I had taken to the leaders' meeting. He would support me to solve them. There is the problem of water in our chawl, the payment of my child's fees. His admission to school is another issue. To admit him, I have to pay money. Our women picking up their water canisters have to cross the highway to go and squat. Frankly, I feel ashamed. The leader explained, we have to clean the system of corruption. Our democracy is plastic. The number of some article or the other has to be changed. Until we get what is our due, we have to continue to fight. You must support us. You must support us. Kahan gaya? I came back confused. Who would solve whose problem? Actually, we face it every day if we see this, what is happening most of the time. We are listening to the discussions in the Lok Sabha also and Raj Sabha bhi keh dijiye. Haan ji? Raj Sabha bhi keh dijiye. Raj Sabha mein bhi. राज्यसभा में भी कुछ ऐसे ही सुनाई देता है सारा कुछ. और मोस्टली ये है कि हमें ये चेंज करना है और ये तब्दीली लानी है, वो तब्दीली करनी है, तो हम लोगों से कह रहे हैं और
लोगों को ये कहना है और लोगों को बताया जा रहा है लोगों, तो वाकई ये सवाल आता है कि कौन हल करेगा। तो इन सब को देखते हुए एक नज़्म है, देखिए 83 जी, के हमारे यहाँ एक लेजेंडरी डाकू था, सुल्ताना डाकू, अगर आपको याद हो, जानते हैं ना सुल्ताना डाकू, जो बड़ा मशहूर था और बड़ा तजर्बा था उस आदमी को, और उसको कोर्ट किया जाता था हमेशा। तो सुल्ताना डाकू को जब पकड़े गए तो उन्होंने जेल में फांसी, तो जाने से पहले एक खत लिख के गए अपने बेटे को, जिसमें कुछ समझा के अपना बता के गए तजर्बा, और कहा कि देखो जब तक सांस गले में थी 30 बरस तक बेटा मैंने चोरी की। कितना ऑनेस्ट आदमी था, है ना, इससे ज्यादा ईमानदार एक डाकू और क्या हो सकता है कि जो लिख के कह रहा है, जब तक सांस गले में थी 30 बरस तक बेटा मैंने चोरी की, छीन लिया जब चोरी करना मुश्किल था। क्या बात, बहुत अच्छे। खून किया जब छीना झपटी मुमकिन ना थी, उसकी स्टेजेस आती हैं ना। 30 बरस तक बेटा मैंने चोरी की, छीन लिया जब चोरी करना मुश्किल था, खून किया जब छीना झपटी मुमकिन ना थी, वो भी खत्म हुआ तो फिर सूली का फंदा पहन लिया। इतने ही सालों के बाद तुम्हारी बारी आएगी, ये याद रहे। 6 साल के बच्चे पर लाजिम है बाप का पेशा सीखने का आगाज करे। 6 साल के बच्चे पर लाजिम है बाप का पेशा सीखने का आगाज करे, शुरू करो सीखना। सियासतदान से याद रखो पंगा ना लेना, उसके बच्चे 5 बरस से सीखने लगते हैं। So as you can see, these poems are directed at politicians. And I'm here in my capacity as a writer. But it's a very powerful poem. I want you to pay attention to it, because look at the way metaphor has been used. And it's the last few lines which completely elevates the poem from being a straightforward commentary on much that is wrong with politicians and politics to a very deep comment on how systemic and how deep the malaise is. And that is, in fact, one of the distinguishing marks of Gulzar Sahab's poetry, a sudden change that takes you completely aback. My son, as long as I had life in my lungs, for the last 30 years I have robbed. When robbing became difficult, I just grabbed. When I couldn't grab or rob anymore, I murdered. When that got over, I wore the hangman's noose. Don't forget, your turn will also come after as many years. It is compulsory for a 6-year-old to begin life by learning his father's profession. But remember, don't ever mess with a politician. Their children begin to learn from the age of 5. Sir, वैसे ये पढ़ते हुए हम दोनों काफी तजर्बाकार लगते हैं, है ना, और इसीलिए मेरा ख्याल है दूसरों तक ये बात पहुंच रही है, जब वो ताली बजाते हैं तो लगता है वो इस तजर्बे के लिए तैयार हो रहे हैं। लेकिन एक हंसी मजाक करते हो, हंसी मजाक नहीं है, ये फॉर्म है अपने आप में एक
तो कहीं ना कहीं आपके हालात जिद्दा तो रहे, लिख दर्ज तो किए जाएं लिटरेचर में, और उसे अगर बहुत सीरियसली कोई मोटा सा चश्मा पहन के अगर वो मैं लिखूं, और फिर ये कि सोशलिज्म जब आया और जमींदाराना जब ख़त्म हुआ और फिर सोशलिज्म ख़त्म हुआ और फिर फ्यूडलिज्म ख़त्म हुआ और उसके बाद ये एक दौर पैदा हुआ, तो वो टेक्स्ट बुक में चला जाएगा। लेकिन ये वो तरीका है कहने का कि ये बात आवाम तक कहीं जाए तो सही, वो हंस लें, लेकिन ये कहीं ना कहीं बैठ तो जाए दिमाग के अंदर। और जो कहते हैं जो इसके बारे में सीरियसली, क्योंकि मैं अगली नज्म जो सुनाना चाहता हूँ कि उनका हश्र क्या होता है, और वो भी जानने के काबिल है, वो उससे भी हमें होशियार रहना है। मैं एक नज्म पढ़ रहा हूँ कुलबर्गी, और आप सब वाकिफ हैं उस शायर से, उस नाम से वाकिफ हैं आप। मरा नहीं वो, मरा नहीं वो, वो और था कोई जो मरा है, वहीं पे दहलीज पर पड़ा है। क्या बात, बहुत अच्छी। ये सिर्फ नोट करने वाली बात है कि जिस बारे में हमने न्यूज़ पढ़ी और टल गई, लेकिन वो याद रखने वाली बात उसमें ये है कि मरा नहीं वो, वो और था कोई जो मरा है, वहीं पे दहलीज पर पड़ा है। हुआ यूं था, किसी ने घंटी बजाई घर की, वो अपने बच्चों को कह कर जर जर सिखा रहा था। एक विद्वान यही तो करता है, एक इंटेलेक्चुअल यही तो करता है, एक राइटर यही तो करता है। किसी ने घंटी बजाई घर की, वो अपने बच्चों को कख जज सिखा रहा था। उठा गया कुंडी खोली घर की और एक आवाज गूंजी गोली की आसमां में। विचार था उसके सर में कोई जो बोलता था, विचार दहलीज पर पड़ा है। क्या बात, बहुत कहीं उसे सोबर भी जानना चाहिए, ये पढ़िएगा जरूर। इट्स अ वेरी पावरफुल पोएम, बिकॉज हाउएवर मच आयरनी एंड ह्यूमर यू यूज इन द अंडरबेली ऑफ आवर सोसाइटी, देर आर ट्रेंड्स, देर आर इंडिकेशंस, there is evidence of a new form of irrationality and violence, and we have examples before us, and that's why this poem is important. He did not die. The person who died and lies on the threshold is someone else. Somebody ran. उसके पीछे वो सिर्फ एक शख्स अकेला नहीं है, उसके पीछे पीछे एक आइडिया है, एक विचार है, एक थॉट है, एक पर्पस है, जिसके साथ पूरी सोसाइटी जुड़ी हुई है। वो अकेला भी नहीं है, एक पूरी सोसाइटी है उसके पीछे। जी सॉरी, he did not die. The person who died and lies on the threshold is someone else. Somebody rang the bell of the house. He was teaching his children how to write ka kha ja jha. He got up, went and opened the door, and there was the sound of a bullet reverberating in the sky. There was a belief in his head which had a voice. There was a belief in his head which had a voice. That belief is now lying still on the threshold. Wow.
और इस तरह की सोसाइटी में इफ़राद जो नज़र आते हैं उनकी किस्से हैं, कहानियाँ हैं, सरमेट का आप बताएं कुछ। मैं बताना चाहूँगा। सेल्फ मेड। जी हाँ, वीव टॉक्ड अबाउट पॉलिटिशियंस, वीव टॉक्ड अबाउट इंटॉलरेंस, वीव टॉक्ड अबाउट द लैक ऑफ स्पेस टू डिसेंट इन डिबेट, वीव टॉक्ड अबाउट द क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, एंड हियर इज अ वेरी remarkable poem. In fact, it's one of the poems I like the most in this collection. It's about simply why in a society and how people become criminals and what is an entire system that is behind that particular phenomenon. And so the poem is called Self-made. Gulzar sir. Now these are the kind of individuals, these are shades of our society, what is happening in our society. But these are the people whom you have been seeing around you. These are the people whom you have met many a times. And let me introduce one or two of them now from here. Okay. पुनिया के ये खेत में, पुनिया के संदीप जी, पुनिया के एक खेत में उसकी माँ ने थोड़ी देर दराती रोक के उसको जन्म दिया था। क्या बात है, बहुत अच्छा। वाह वाह। Addressing to Sudeep so that he can see the whole picture. पुनिया के एक खेत में उसकी माँ ने थोड़ी देर दराती रोक के उसको जन्म दिया था। मीन्स दैट टिल दैट मोमेंट शी वॉज वर्किंग। मजदूरों ने बारी बारी गोद में लेकर थोड़े थोड़े पैसों से कुछ शगुन दिया था। मजदूरों ने बारी बारी गोद में लेकर थोड़े थोड़े पैसों से कुछ शगुन दिया था, तभी से काम पे लगा हुआ है और कमाई करता है। भीख में अच्छे पैसे थे, हाथ पांव पे पट्टियां बांध के मां मंदिर के दरवाजे पर रखाती थी, बाप उठा के ले आता था, अपने दूध के पैसे रोज कमा लेता था। आई चाइल्ड लेबर्स। भीख में अच्छे पैसे थे, हाथ पांव पे पट्टियां बांध के मां मंदिर के दरवाजे पर रखाती थी, बाप उठा के ले आता था, अपने दूध के पैसे रोज कमाता था। बेवजह वो सेल्फ मेड नहीं कहता खुद को। भीख मांग के बीड़ी पीना सीख लिया था। देन केम दैट एज। भीख मांग के बीड़ी पीना सीख लिया था, फिर होटल पर बाहर वाले की चाय लेकर ट्रक वालों को जाकर देता था। पैसे दो पैसे की चोरी वहीं पे सीखी, बाद में सीखी हाथ सफाई। पैसे दो पैसे की चोरी वहीं पे सीखी, बाद में सीखी हाथ सफाई। चोरी चगारी तो मामूली फन है, अब हाथ सुपारी लेता है। चोरी चकारी तो मामूली फन है, अब हाथ सुपारी लेता है। कानून के लंबे हाथों के वो नाखून काटता है। कानून के लंबे हाथों के वो नाखून काटता है। जुर्म की गंदी गलियों में उसकी दो नालियां चलती हैं। छोटा मोटा डॉन वॉन कहलाता है, छोटा मोटा डॉन वॉन कहलाता है,
self-made है कहता है self-made है कहता है भूल गया ये बनने में कितने लोगों के हाथ लगे हैं पूरे एक समाज के सिस्टम ने मिलकर ये कोशिश की तब डॉन बना है In a field in Punya, his mother had for a moment kept aside her sickle to give birth to him. One by one, the laborers took him in their lap, gifting him as auspicious offering small amounts of money ever since he has been working. And earning too. There was good money in begging. With bandages tied to his hands and feet, his mother would leave him at the temple's threshold. His father would bring him back later. He could earn enough daily to pay for his milk. Cigarettes and snacks were paid for by what he earned from begging. Carrying tea for truck drivers outside the hotel, he learned to steal paltry sums of money. Later, he learned the real sleight of hand. Stealing and robbery were but routine talents. Oh. Now he takes supari, money for killings. He clips the nails of the long hand of the law. In the alleys of crime, his double barrels resound. He is now a kind of small-time don. He says, I am self-made. Oh. He forgets how many people contributed to make him who he is. The entire system of society made the effort so he could become a don. Lovely, lovely. I think इसका translation करना बड़ा मुश्किल काम था और translation के बाद अब मुझे अंग्रेजी में ज़्यादा अच्छी लगती है हिंदी से भी नहीं गुलजार साहब का translation तो मुश्किल है और उसकी बात कल हम करेंगे अपने session में और बहुत से हमारे पास उसके नमूने हैं गुलजार साहब कहते हैं बुड़बुड़ करता बहता है ये बुड्ढा दरिया तो आप बुड़बुड़ का आप लोग बैठे हैं कोई ट्रांसलेशन दे दीजिए मुझे सो एनीवे इट इज डिफिकल्ट बट वेरी वेल डन वेरी वेरी ब्यूटीफुली ट्रांसलेटेड वेरी ब्यूटीफुली डन कौन सा छोटा वाला पढ़ है एक छोटी सी एक नज़्म पढ़ने इसके बाद क्योंकि देखा है आपने इन सब बिफोर ही रीड्स दिस इट्स अ फोर लाइन पोएम एंड टू माय माइंड Rarely has a particular thought reflecting a specific situation and the implicit condemnation of what is happening been telescoped with such adept brevity in a poem. Just four lines. Please. Yes. ये इंसिडेंट जो आपके चारों तरफ रोजमर्रा के अच्छा मैं बड़ी इनकसारी से कान पकड़ के कहता हूँ मैं आई एम नॉट इवन 1% ऑफ व्हाट मंटो इज लेकिन मंटो जो स्याह हाशिए में हमको रास्ता दिखा गए ना एक स्याह हाशिए उनके वो जो चार चार लाइन के आठ आठ लाइनों के अफसाने हैं वो उन्होंने एक नई राह दिखा दी थी तो कई बार सोचा कि वाकई ये कमाल पकड़ है कमाल की पकड़ है और वो दैट जीनियस ऑफ अ मैन जीनियस ऑफ अ राइटर स्प्रिंकल्स अ फ्यू थिंग्स एंड गोज अवे और उसमें से कुछ कतरे नजर आए हमें जस्ट ट्राई टू पिक अप टैटू Is the poem.
उसने जाने क्यों अपने दाएं कंधे पर नील गाय का एक टैटू गुदवाया था. अब ये कैसे वो पकड़ता था उन लफ्जों लोगों को, हमें तो हैरत होती है. पर एक शख्स नजर आया और आप देखिएगा कितनी बड़ी बैकग्राउंड है उसकी, छोटी सी. उसने जाने क्यों अपने दाएं कंधे पर नील गाय का एक टैटू गुदवाया था. मर जाता कल दंगों में, अच्छे लोग थे गाय देख के छोड़ दिया. क्या बात, क्या बात, वाह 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 वाह. बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया. सी नहीं बेटा, ये बंद कर दो ना, सीधा आंख में लगता है. दैट इज व्हाई आई सेड दैट द ब्रेविटी ऑफ द पोयम इज इट्स ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ. एंड टैटू फॉर नो पर्टिकुलर रीजन ही हैड the neel guy tattooed on his right shoulder. He would have been killed in the riots yesterday, but they were good people. Seeing a cow, they let him go. Wow, wow. Acha ji, I'll come to that also. मैं जरा इस मोल्ड में से निकल के मैं उस माचिस पे आ जाता हूँ कि ये छोटी छोटी अखबार में पढ़ते हैं ना खबरें, आप भी पढ़ते हैं रोज, तो खबर पढ़ी, हालांकि मेन हेडलाइंस देखते हैं और बाकी तो टीवी पे सुन लिया होता है तो डिटेल पढ़ने की जरूरत नहीं महसूस होती. और आर्टिकल्स भी एक एडिटोरियल पेज देखते हैं कि अच्छा किसका क्या विचार है. और दूसरा जो छोटी छोटी खबरें आती हैं उन्हें ज़रूर देखते हैं क्योंकि वो टीवी पर नहीं आती, लेकिन वो ऑब्जर्वेशंस कभी अखबार में आती हैं, कभी आपने खुद देखी होती हैं, आपके मोहल्लों में होती हैं, आपके गली में होती हैं, आपके घर के पीछे होती हैं, आपके पड़ोसी के साथ हो जाती हैं. उसमें अखबार उठाई तो कुछ छोटी छोटी खबरें गोद में आन गिरी. ये अखबार उठाया और वो कुछ जो मामूली सी खबरें थी, हल्की थी, गिर गई. अखबार उठाई तो कुछ छोटी छोटी खबरें गोद में आन गिरी. डस्टबिन में फेंके हुए एक बच्चे को, ये खबर तो बहुत दफा पड़ी होगी. डस्टबिन में फेंके हुए एक बच्चे को एक कुतिया ने 3 दिन तक दूध पिलाकर जिंदा रखा. यह खबर थी. डस्टबिन में फेंके हुए एक बच्चे को एक कुतिया ने 3 दिन तक दूध पिलाकर जिंदा रखा, फिर लोग ले गए बच्चे को. दिन रात वही पंजों से अब वो कूड़ा कुरेदा करती है. अब वो कैफियत उसकी सोचने काबिल है कि वो किसे ढूंढ रही है, वो क्या खो गए. पासपोर्ट कमिश्नर ने दरखास्त से सर उठाकर पूछा. सामने पड़ी हुई है एप्लीकेशन और उस पर वो मार्किंग कर रहा है, दस्तखत कर रहा है, और उससे सर उठा के उसने पूछा. पासपोर्ट कमिश्नर ने दरखास्त से सर उठाकर पूछा, कोई तिल है, कोई तिल या मस्सा कोई तेरे बदन पर, जन्म निशानी कोई, कोई निशान बता जो मिट ना सके. चंद मिनट कुछ सोचा, फिर सरदार ने यकदम शर्ट उतारी. हाँ, आग का एक निशान है सर जी, 1984 का, ये मिट नहीं सकता. फॉर्म ऑफ madness that can possess us is not the monopoly of
any one time or one people or one party or one regimen or one dispensation. It's something we have to face in the mirror. It needs introspection, and it is poetry like this where it is brought in almost elliptically, not directly. Then it's a polemic. It's an essay. It's a comment. It's an editorial. When it is brought in elliptically in the inimitable genius of Gulzar Sahab's poetry, then it becomes something which makes you look at yourself in the mirror again. So, if, with your permission. Ji. Very please. Powerful poem. Ji, please. And for those who don't read Hindustani or understand Hindi with that felicity, this is the poem that needs to be read in all languages. As I took up the newspaper, some small, insignificant stories fell into my lap. A child thrown into a dustbin was kept alive by a dog who suckled him for 3 days. Then some people came and took the child away. The dog now paws at the garbage day and night. The passport commissioner looked up from the application before him and said, "Any mole or wart on your body? Any birthmark? Any identification that cannot be erased?" The Sikh thought for a few minutes and then suddenly took off his shirt. "There is a burn mark. There is a burn mark, Sarji. From 1984. This can't be erased." Is reading a poem not in this collection but more recently. Ji, abhi published. Aap se ijazat le raha hu master ji se mere. Master ji kahenge to main suna do, kyunki ye abhi published nahi hui hai. Shayad to munasib hai na ya pad dena. Acha, aap kabadi ki dukan mat samjhiyega ise. Mohit बहुत अच्छे हिंदी के शायर हैं, बहुत अच्छा लिख रहे हैं। एक चाकू है, एक कैंची है, एक चाकू है, एक कैंची है, उस तरह एक छुरी भी है, पेचकस भी है, रेती भी है, एक बड़ी आरी एहतियातन। एहतियातन, क्या बात, एहतियातन। पेचकस भी है, रेती भी है, एक बड़ी आरी एहतियातन। वो जो नाखून हैं बढ़ते रहते हैं उंगलियों पर, कुतरते रहने के कटर भी हैं। अब इनको आदत है नाखूनों को, क्या करें। वो जो नाखून हैं बढ़ते रहते हैं उंगलियों पर, कुतरते रहने के कटर भी हैं। बंद बोतल के हलक से निकालना हो जो काग, दी कॉर्क, औजार उसका भी है। इन अदर वर्ड्स, वाइन ओपनर। हाँ, आपके पेशेंस आजमा रहा हूं मैं, देखिए कितना सामान है। एक चाकू है, एक कैंची है, उस तरह एक छुरी भी है, पेचकस भी है, रेती भी, एक बड़ी आरी एहतियातन। वो जो नाखून हैं बढ़ते रहते हैं उंगलियों पर, कुतरते रहने के कटर भी हैं।
बंद बोतल के हलक से निकालना हो जो काग औजार उसका भी है. निजाम, निजाम के माने सिस्टम. निजाम को ठीक ठाक रखने के लिए ही कैबिनेट में हर एक तरह के वजीर हैं, अब सारे औजार रख लिए हैं. निजाम को ठीक ठाक रखने के लिए कैबिनेट में हर एक तरह के वजीर हैं, अब सारे औजार रख लिए. बहुत अच्छे. इट्स क्राइंग आउट इन ड्यू कोर्स फॉर ट्रांसलेशन. जी जी बिल्कुल. अच्छा, बड़े बूढ़ों की टोली बेंच पर बैठी हुई हर रोज जब अखबार पढ़ती है, ये है हुजूर, ओल्ड मैन ऑन बेंचेस. वेरी नाइस, वेरी. आप कुछ कहना चाहते हैं? नॉट अबाउट अस. बड़े बूढ़ों की टोली बेंच पर बैठी हुई हर रोज जब अखबार पढ़ती है, हवाला आज का देकर सभी पिछले दिनों की बातें करते हैं. हवाला आज का लेकर सभी पिछले दिनों की बातें करते हैं. तुम्हें तो याद होगा राम पंजवानी, ये लाठी चार्ज की तस्वीरें देखी, तुम्हें लगता है क्या अंग्रेज वापस जा चुके हैं? तुम्हें तो याद होगा राम पंजवानी, ये लाठी चार्ज की तस्वीरें देखी, तुम्हें लगता है क्या अंग्रेज वापस जा चुके हैं? किसी की कार गुजरी, आगे पीछे चार जीपें सायरन देती हुई. गुप्ता जी ने दांत गिरने से संभाले और हंसे, क्यों, क्या कोई अंग्रेज पीछे रह गया है क्या? क्यों, क्या कोई अंग्रेज पीछे रह गया क्या? नहीं, राणे मिनिस्टर है ना, जो जॉगिंग के लिए जा रहे हैं पार्क में. छगन आए तो बोले, अरे साहेब, कभी सोचा था क्या पीने का पानी भी बिकेगा बोतलों में? कहीं भी रुक के पी लेते थे प्याऊ पर. हमेशा गर्मियों में ठंडे कपड़ों में लपेटे मटके लग जाते थे बागों में. न जाने कौन से वक्तों की बातें करते हैं ये बूढ़े बेंच पर बैठे हुए. मियां मन्नान आते हैं तो थोड़ी देर उर्दू बोलकर जी हल्का करते हैं कि बलगम की तरह अब फेफड़ों में जम गई है उर्दू. क्या बात, वाह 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 वाह. मियां मन्नान आते हैं तो थोड़ी देर उर्दू बोलकर जी हल्का करते हैं कि बलगम की तरह फेफड़ों में जम गई है ये जबान भी. गणेशी गायत्री पढ़ते हुए आते हैं मंदिर से, खरीद कर लाए हैं पुड़िया, उठाकर चुटकियों से अब तिलक देते हैं, कहते हैं हमें तो भस्म भी अब नकली लगती है. गुलजार साहब मुझसे कह रहे हैं इसका पढ़ दीजिए इनमें से एक दो कैरेक्टर जो पसंद आए आपको. नहीं, आपके सामने बड़ी, इनके सामने बड़े खूबसूरत ट्रांसलेशंस आ रहे हैं जो दो आपने किए. मुझे तो जी चाहता कि वो अंग्रेजी ओरिजिनली पढ़ी है, उर्दू ना पढ़ी है, इतने अच्छे हैं. दैट इज अबाउट द दलित चैप्टर, द दलित वंस. दो बड़ी खूबसूरत पोएम्स हैं गुलजार साहब की. और कौन सा जी? चलाकी कराची. वो कौन सी है? इसमें तो है नहीं. नहीं इसमें है नहीं.
कल तक शायद जब सेशन होगा पढ़ेंगे सस्पेक्टेड पोएम्स में कौन तलाशी सफा नंबर 120 और 121 अच्छा अच्छा ओ कराची 120 कराची जी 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 कराची हाय हाय सदके जावा मैं तो जरूर पढ़ूंगा जरूर पढ़ दूंगा चलिए ये सुन लीजिए जरा दूसरी वाली ये दो एक सुन लीजिए वो वाइंड अप के लिए बहुत खूबसूरत है क्योंकि वो कह रहे हैं 5 बजे तो दलित में से एक पढ़िए अच्छा दूसरी वाली चलिए मैं पढ़ूं कि आप पढ़ेंगे तो वो तो ओरिजिनल तो अंग्रेजी है बहरहाल मैं उर्दू आप बर्दाश्त कर लीजिए और अंग्रेजी में सही सुनिए सारा दिन मैं केरला के लौटते पानियों में जब कश्ती खेता हूं सारा दिन मैं केरला के लौटते पानियों में जब कश्ती खेलता हूं छान छान कर नारियल के पत्तों से किरणें मेरे बदन को सेंकती हैं छान छान कर नारियल के पत्तों से किरणें मेरे बदन को सेंकती हैं सीली हवा नमकीन समंदर से उठकर तेल सने बालों में उंगलियां फेरती हैं क्या बात वाह वाह रात गए घर लौटता हूं जब चूल्हे में गोबर के उपले जलते हैं तो उनका धुआं मेरे बदन के पोरों में भर जाता है एक एक एक, एक देखिए क्या क्या चीजें हैं जो उसके बदन का हिस्सा बनती हैं रात गए घर लौटता हूं जब चूल्हे में गोबर के उपले जलते हैं तो उनका धुआं मेरे बदन के पोरों में भर जाता है सांस खींचकर मेरे बदन की खुशबू सूंघो देखो दलित के नंगे बदन से कैसे जिंदगी की खुशबू आती है वाह वाह क्या बात क्या बात व्हेन आई स्पीक ऑफ इमेजरी इसका ओरिजिनल सुनाइए व्हेन आई स्पीक ऑफ इमेजरी यू सी इट इन दिस पोएम But since we have a time indication, I'll read this quickly. When all day I row the boat in the backwaters of Kerala, the sun's rays sieved through the coconut trees warm my body. The moist air rising from the salty sea runs its fingers through my oil-drenched hair. Late at night, when I return home, the smoke from the dung cakes in the fire suffuses the pores of my body. Take a deep breath and smell the scent of my body. See how from the naked body of a Dalit rises the fragrance of life. जिन्होंने इशारा किया था वो कार्ड लेकर कहा है 2 मिनट हैं तो एक एक मिनट की एक दो नज़में सुना देता हूँ एक एक मिनट की दो नज़में सुना देता हूँ जलसा छोड़ देते हैं ये कराची अच्छा उनसे पूछिए कराची की दो नज़में हैं भाई और दोनों एक दूसरे का हिस्सा हैं कौन सी सब एक तो 134 सफ़े पर है और 120 पर मतलब आपका 21 होगा अंग्रेजी में तेरे शहर में भी तो चीलें तेरे शहर में भी तो चीलें उसी तरह लाशों के ऊपर मंडलाती हैं जैसे मेरे शहर के चौराहों पर बंदोबस्त की गोलियां खाकर लोगों की लाशें जब गिरती हैं आसमान पर मंडलाते नीचे उतर आते हैं तेरे शहर में भी तो चीलें कराची में
उसी तरह लाशों के ऊपर मंडलाती हैं जैसे मेरे शहर के चौराहों पर बंदोबस्त की गोलियां खाकर लोगों की लाशें जब गिरती हैं तो आसमान पर मंडलाते गिद्ध नीचे उतर आते हैं। हम दोनों के दो मुल्कों में आम आदमी कितने मिलते जुलते हैं। ओके शुक्रिया आपकी। एक और छोटा सा, अगर आपको कौन रोक सकता है? नहीं नहीं बताइए ना, बताइए बताइए क्या कहने लगे। आई वांट टू एंड विद जलसा। जलसा इसके बाद पढ़ देता हूँ, ये एक ही मिनट की है। बीबा एक मिनट की इजाजत दे दे। सुनो, इस बार भी रमजान के दिन थे, मैं पाकिस्तान आया था। I just wanted to announce that we have 15 minutes for Q&A, so it's not the end. So we will still have interaction. सवाल जवाब कौन करना चाहता है? सवाल जवाब कौन करना चाहता है? हम तो सवाल ही सवाल कर रहे हैं। हाँ, जवाब देने वाले तो दिल्ली में बैठे। हाँ, उनका जी चाहे तो जवाब भेज दें, है ना? किताब मेरी भेज दो, उनसे कहो जवाब भेजो। सुनो, इस बार भी रमजान के दिन थे, मैं पाकिस्तान आया था। मेरे वीजा में इफ्तारी तलक रुकने की गुंजाइश न थी, मैं बॉम्बे लौट आया। सुनो, इस बार भी रमजान के दिन थे, मैं पाकिस्तान आया था। मेरे वीजा में इफ्तारी तलक रुकने की गुंजाइश नहीं थी, मैं बॉम्बे लौट आया। कराची के समंदर पे मैं एक कागज की कश्ती रख के आया हूं। कराची के समंदर पे मैं एक कागज की कश्ती रख के आया हूं। हवा का रुख कभी बदला तो शायद बह के आ जाए। हवा का रुख कभी बदला तो शायद बह के आ जाए, वगरना चांद निकला ईद का जिस दिन, उसी को फूंक से तुम मेरी जानिब ठेल देना। मैं साहिल पर खड़ा हूं, मैं साहिल पर मिलूंगा। We'll hear the last poem now. The shortage of time. It's a remarkable poem called Jalsa. ये वाकई आखिर में ये तो कह ही जाना चाहिए। सवाल जवाब वाले कहाँ हैं? We can talk. ये आखिरी सवाल है। हमने कहा हम तो भूकंप आ जाए तब भी बात करेंगे। हाँ, हम तो जलजला आ गया तो भी बैठे रहे। बहुत बड़ा जलसा लगता है ये। एक तकरीर हो रही, रैली, भाषण हो रहा है, तो एक आदमी कॉमन मैन अगेन जलसे में बैठा हुआ, वो अपने आप ही सुन रहा, अपने आप ही जवाब देता जा रहा है। उसके सवाल जवाब हो जाएंगे पूरे, तो खुद ही बोलता जा रहा है कुछ भी उसका। और वो सोच रहा है, कहता हूँ अरे यार बहुत बड़ा जलसा लगता है, जीटी रोड से भी लंबी तकरीर करेगा। कितनी देर से बोल रहा है, लेकिन लोग भरे जाते हैं जैसे बेकारों की मंडी लगी है। आलूओं की जब बोरियां खुलती हैं मंडी में, यूं ही लुढ़क लुढ़क कर आलू सारे गाले भर देते हैं। क्या बात! आलूओं की जब बोरियां खुलती हैं मंडी में, यूं ही लुढ़क लुढ़क के आलू सारे गाले भर जाते हैं, भर देते हैं। अब देखिए कभी वो रैली में किस तरह से, एक तो उस तरफ से निकले, इस तरफ से आए, वो भर गया उतना, दूसरी तरफ से भर गए, और तकरीर चलती जा रही है।
पिछले वर्ग के लोगों को आगे लाकर हम तांगा जोतोगे क्या हम पर, वो अपना जवाब दे रहा है। उन्होंने कहा पिछले वर्ग के लोगों को आगे लाकर हम इसे तांगा जोतोगे क्या हम पर, आम छोड़ो मर्जी से सब आगे पीछे कर लेते हो। आपका और ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं, नहीं नहीं ज्यादा वक्त कहां, आधी सदी ही गुजरी है जब ये भाषण शुरू हुआ था। आपका और ज्यादा वक्त ना लेते हुए मैं, नहीं नहीं ज्यादा वक्त कहां, आधी सदी ही गुजरी है जब ये भाषण शुरू हुआ था। हिंदुस्तान तो गन्ना है, छील छील के खाते रहो, पीढ़ी दर पीढ़ी खत्म नहीं होगा। मुड़ के देखें हम अपने इतिहास के लोगों, मुड़ के देखें हम अपने इतिहास को लोगों, देखा था भाई गर्दन मचक गई थी मेरी, देखा था भाई गर्दन मचक गई थी मेरी, दादा पड़दादा तक देखा, उसके आगे पता नहीं हम थे कि नहीं। शाहों का जिक्र तो मिलता है, हम लोगों का जिक्र कहां है। नंगे बदन ही दिखते हैं शाहों को, पालकी में ले जाते आगे पीछे दौड़ते नंगे पांव, उससे पहले उनका शिकार हुआ करता था अफ्रीका के जंगलों में, सुना है बिक्री भी होती थी। मंच पे बैठे किस इतिहास को देख रहे हो, शायद हम दोनों के दो इतिहास हैं, दोनों अलग अलग हैं। आपसे वादा करते हैं हम जितनी देर इस कुर्सी पर हैं, ना ना कुर्सी से मत उठना दोस्त, आपसे वादा करते हैं हम जितनी देर इस कुर्सी पर है, ना ना कुर्सी से मत उठना दोस्त, भरोसा क्या है कौन आ बैठे। और वसीयत में भी अपनी आखिरी ख्वाहिश लिख कर जाना, कुर्सी पर बिठलाकर चंदन की लकड़ी से चिता बनाए, दफन करें तो कब्र में भी कुर्सी लगवा के दफन करें। हंसते क्या हो, तुमको क्या मालूम कि मैं क्या सोच रहा हूं। भूख गरीबी और बेकारी जब तक खत्म नहीं होती हम क्यों चिंता करते हो प्यारे, हमने खुद ही कुछ ना किया तो तुम भी आखिर क्या कर लोगे। क्यों चिंता करते हो प्यारे, हमने खुद ही कुछ ना किया तो तुम भी आखिर क्या कर लोगे। राज की बात तो यह है भाई, भूख लगी है, ट्रक में भर के लाए थे जो लोग तुम्हारी पार्टी के, उन लोगों ने वादा किया था 15% काट के पूरे 100 देंगे और ऊपर से जाने दो, अब भूख लगी है यार, अब जलसा खत्म करो। So you see that apart from being a poet, Gulzar Sahab could have been an actor too. The way he read it, since we have run out of time and I want to leave some time for questions, if there are any. I'm not translating this, it's in the book anyway. Do we have any questions? Zafar Sahab. And after that I'll stop. और ये जो आप जिसे एक्टर कहते हैं या ये मॉड्यूलेशन है मेरी, ये थिएटर के आदमी हैं, इन लोगों से सीखी हुई है हमने, ये जाफर साहब ने। गुलजार साहब आदाब, मैं आपकी नज़में पहली जानम की किताब से पढ़कर बड़ा हुआ हूँ। आई कॉल माई सेल्फ, आई बिलोंग टू द स्कूल ऑफ थॉट ऑफ गुलजारियन। तो मैं आपकी एक तवज्जा देना चाह रहा हूँ।
غالب کے خطوط کا ایک ٹکڑا پڑھ کر, جو آج کل میں بہت ذکر غالب میں پڑھ رہا ہوں اپنے پلے میں, ایک میں آپ کی توجہ دینا, چونکہ آپ نے جو نئے جنریشن کے لیے جو آپ نے اپنا سامان جمع کر کر جو ہم تک پہنچایا ہے, جیسے مرزا غالب سیریل لیجئے, چاہے پریم چند کی کہانیاں لیجئے, یا پھر ٹھاکر ربندر ناتھ گرودیو کے بارے میں جو آپ نے کام جمع کیا ہے, وہ آنے والی بہت سی پیڑھیاں نہیں بھولیں گی جس کو آپ نے پیش کیا ہے. غالب صاحب کے خط کا ایک ٹکڑا ہے, اٹس ریٹن ان ارلی 19th century, جب 1850, سن لیا دلی کا حال, اس سے بڑھ کر کوئی نئی بات نہیں. دلی کی ہستی منحصر کئی ہنگاموں پر تھی, قلعہ, چاندنی چوک, ہر روز بازار مسجد جامع کا, ہر ہفتے سیر جمنا کے پل کی, ہر سال میلہ پھول والوں کا. اب یہ پانچوں باتیں نہیں, پھر کہو دلی کہاں, ہاں کوئی شہر تھا اسلام کا. واہ واہ واہ, یہ یہ آپ نے بہت اچھا ہے جی, بہت اچھا ہے. پر اب آپ توجہ پہ آ رہا ہوں جی, سوری, میں تشریف رکھیے. میرا سوال, میں وہ سوال سن لیا, میں نے اس کا جواب دے رہا ہوں. جی جی, یہ سوال غالب سے اٹھا تھا ہے نا, آپ نے بیچ میں تھام کے آگے کر دیا ہے نا. نئی دلی میں ویسا کچھ نہیں جو کچھ نیا ہو, غالب کے نئی دلی کا جو انہوں نے پوچھا اسی کا جواب دے رہا ہوں. نئی دلی میں ویسے تو نیا کچھ بھی نہیں ہے, مگر ہر 5 سالوں میں نئی سرکار آتی ہے وہ نیا ہے, مگر ہر 5 سالوں میں نئی سرکار آتی ہے, پرانے مسئلے لے کر نئے منصوبے کرتی ہے, میانے کھینچ کر پھر سے وہ زنگ آلود, سب قانون پھر سے آزماتے ہیں کہ جن سے گھاس کٹتی ہے نہ گردن. واہ, یہ انگریزی میں ٹرانسلیٹڈ ہے, یہ سن لیجئے تاکہ ہم بات اسی کتاب پہ ختم کریں تو بہتر ہوگا. ٹھیک ہے, آئی تھنک سنس اٹ واز اے بٹ اردوائزڈ آئی ول ریڈ ویری شارٹ پوئم دا انگلش ٹرانسلیشن. آپ کے غالب کی جو بہت ہی مشہور خطوط ہے جس میں دلی کا انہوں نے عرض کیا ہے, ان ریپلائی ٹو دیٹ, بڑا موضوع آپ نے نظم ڈھونڈا. دیر نتھنگ ریئلی نیو ان نیو ڈیلی, دیر از نتھنگ ریئلی نیو ان نیو ڈیلی ایکسپٹ دیٹ ایوری 5 years اے نیو گورنمنٹ کمز ان اینڈ کنورٹس اولڈ ایشوز ٹو نیو اسکیمس, اوپننگ کیبرڈز اے نیو, they unsheath again all the rusted laws that can cut neither grass nor necks. Chaliye chaliye, main Gulzar sahab, teri baat adhuri reh gayi, aapse ek guzarish thi, Delhi jab teeno metro ke naam badal gaye hain to Ghalib ko ye karte hue ki Delhi ko Delhi kyun na kar diya jaye. Ji, I would like you to ask the question, which is the last question. The lady was waiting. Baithi Gulzar sahab. Namaskar Gulzar sahab and namaskar Pavan Varma ji. You know, the rot that has set in our system and in our society at large, what do you think is the reason, sir? Sorry. جواب آپ دیجیے. The moment you said rot that has set into our system, he's handing the mic to me. Okay. I would like to know, is it due to a complete degradation of moral values? We as a people, I think, have sold our conscience, such a thing. We are so bothered about, you know, earning money, the greed for money. So what is the reason? No, somewhere there is a correlation between an individual, a system, and a value system. Yes. You can never see them in isolation. When the system is good, it depends on who is running them. And when a system is bad, it depends on who is not running them well enough. And what is the larger value system in society? So it's a complex question,
But there is certainly an element of truth in what you ask. Yes. No, we are running down the politicians all the time, but politicians are also part of our society. They have come from here. They have not landed from somewhere could, else. We could find better choices. That's often. True. Yeah, that's true, of course. Yeah. Thank you.